नमस्कार, मैं हूं राजेंद्र सिंह। आप देख रहे हैं न्यूज 48। पेश है ये खास रिपोर्ट। संत निरंकारी चैरिटेबल फाउंडेशन मिशन द्वारा बल्लभगढ़ ब्रांच के 250 सेवादारों ने बल्लभगढ़ रेलवे स्टेशन पर सफाई अभियान चलाया। इस अभियान में सेवादारों ने रेलवे स्टेशन परिसर के शौचालय, टिकट घर, वाटर बूथ, प्लेटफॉर्म आदि की सफाई की। साथ ही सदगुरु माता जी के संदेश प्रदूषण अंदर हो या बाहर हो दोनों हानिकारक है सहित जागरूकता अभियान चलाकर सभी से गंदगी न फैलाने की अपील की। इस दौरान बल्लभगढ़ रेलवे स्टेशन के अधीक्षक अखिलेश कुमार एवं उप स्टेशन अधीक्षक अनिल कुमार महाजन, अरुण देव गर्ग सहित बल्लभगढ़ ब्रांच के मुखी महेश चंद, सेवा दल संचालक चंद्रपाल, शिक्षक पृथ्वीराज, प्रेस सचिव शुभम ओबराय, विकास व सभी सेवादार एवं चैरिटेबल वॉलंटियर शामिल रहे। मेरा नाम शुभम ओबराय है। मैं बल्लभगढ़ ब्रांच के संत निरंकारी चैरिटेबल फाउंडेशन के रूप में सेवादार के रूप में यहाँ पे सेवा कर रहा हूँ। और सदगुरु माता सुदीक्षा रविंद्र हरदेव जी महाराज की असीम कृपा से आज हम सभी बल्लभगढ़ ब्रांच यूनिट नंबर 1004 की तरफ से हमारे स्टेशन अधीक्षक बल्लभगढ़ के अखिलेश कुमार जी के जो हमें ये आज एक लेटर प्राप्त हुआ और उसके तत्वाधान के अंदर हमें बल्लभगढ़ के रेलवे स्टेशन की सफाई के लिए एक ये सेवा रूप में सदगुरु की कृपा से आई है। और इसी के रूप में आज हमारे यहाँ पे बल्लभगढ़ ब्रांच के सेवा दल के महात्मा 250 वॉलंटियर्स और सभी महात्माओं ने मिलजुल कर बल्लभगढ़ के जो ब्रांच के जो सेवा दल संचालक महात्मा श्री चंद्रपाल जी और इस एरिया के जो मुख्य महात्मा महेश चंद जी और इनकी समस्त टीम ने आज मिलजुल कर यहाँ पर सभी महात्माओं ने मिलजुल कर बल्लभगढ़ रेलवे स्टेशन के परिसर के शौचालय और टिकट घर काउंटर और प्याऊ और सभी काउंटरों की सफाई बड़ी तन्मयता से की है। और यही आशा और यही कामना है कि सदगुरु माता जी हमें इस प्रकार की सेवाओं के मौके आगे भी देते रहें। यही प्रार्थना और यही अरदास है। मैं अखिलेश कुमार स्टेशन अधीक्षक बल्लभगढ़ रेलवे स्टेशन पर तैनात हूँ। हमारे जो माननीय श्री मोदी जी का जो सफाई अभियान स्वच्छ भारत अभियान है उसमें हमारे संत निरंकारी चैरिटेबल फाउंडेशन की तरफ से यहाँ लगभग 250 सेवादारों ने यहाँ पर सफाई अभियान सुबह 5 बजे से लेकर स्टार्ट किया है और बहुत ही अच्छा सफाई अभियान चलाया है। और स्टेशन जहाँ भी गंदगी थी पूरी सफाई की है और पूर्व में भी सफाई अभियान चलाया गया यहाँ पर और भविष्य में भी चलता रहेगा। और मैं अपने संत निरंकारी चैरिटेबल फाउंडेशन के सेवादारों का बहुत ही सहयोग मिला है। मैं उनका बहुत ही आभारी रहूँगा। अब तक की खबरों में इतना ही। देखते रहिए न्यूज 48।